भारत के 3 सबसे बड़े और सबसे महंगे होटल कौन से हैं? ये होटल इतने सुंदर है जो जमीन पर नहीं बल्कि पानी में बने हैं। इन होटल में एक रात रुकने का किराया कितना है चलिए जानते हैं। भारत के सबसे महंगे होटल में पहले नंबर पर आता है रामबाग पैलेस जयपुर। ये होटल किसी टाइम पर यहाँ के राजा का महल हुआ करता था जिसे आज होटल बना दिया गया, इसीलिए इसमें टिकट लेकर भी घूमा जा सकता है और आज इसमें एक रात रुकने की कीमत 7 लाख रुपए है। दूसरे नंबर पर आता है ताज लेक पैलेस उदयपुर। ये होटल एक झील के बीचों बीच बना है जो पानी पर तैरता हुआ दिखाई देता है। इस होटल में एक रात रुकने का किराया 6 लाख रुपए से भी ज्यादा है। इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर आता है उम्मेद पैलेस। ये भारत के सबसे बड़े होटल में से भी एक है। इसमें एक रात रुकने का किराया 4 लाख रुपए तक है।